हाय दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल आर के राशिद में। आज मैं आपको बताऊँ में रिंगटोन हम कैसे चेंज कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि इमो में जो एक ही रिंगटोन होती है बस वही बजती है। अब हम कोई भी रिंगटोन हमारी पसंद की उसमें लगा सकते हैं, यानी कोई भी हम रिंगटोन उसमें ऐड कर सकते हैं हमारी पसंद की। तो चलिए दोस्तों, हम शुरुआत करते हैं, लेके चलते हैं आपको आज के हमारी इस टॉपिक। एक एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ती है, उसका नाम है APK एडिटर। ये मेरे मोबाइल में पहले से ही इंस्टॉल है। मैं इसको आपको ओपन करके दिखाता हूँ। डिस्क्रिप्शन में मैंने इसका लिंक दिया हूं, आप वहां से जाके डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों करते हैं शुरू। ये रहा हमारा APK एडिटर, इसको इस तरह से ओपन कर लीजिए। उसके बाद इस खुल के ज़रा इसका ऐसे इंटरफेस आएगा। इसमें आपको बीच में आना है, सेलेक्ट APK फ्रॉम ऐप, यहाँ आपको आना है। तो इसको ओपन कर लीजिए। इसके बाद यहाँ आपको जैसे इमो की रिंगटोन चेंज करनी है तो अपना यहाँ पे इमो ढूंढना है कहाँ पे है। तो मेरा तो यो यहीं पे मिल गया मुझे, ये रहा। तो आप भी इसको इस पर क्लिक करके और फिर बीच में जो आप देख रहे हो सैम्पल एडिट फाइल रिप्लेसमेंट, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। बीच वाले में सैम्पल एडिट, इस पर क्लिक करना है। करके फिर कुछ ऐसा आएगा। तो इसमें आके आपको फिर यहाँ ऑडियो में आना है। यहाँ कोने में जो दिख रहा है यहाँ ऑडियो में आना है, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करके ये देखिए दोस्तों, इसकी खुद की रिंगटोन बजने वाली है। अभी जो इमो की खुद की होती है वो रिंगटोन बजेगी। यहाँ से हम ट्राई कर सकते हैं यहाँ पे इस तरह से। तो हम इसको ऐसे बजा सकते हैं। देखिए किस तरह से आपको दिखाता हूँ। तो इसमें तो मेरी रिंगटोन लगी हुई दूसरी, तो इसलिए मेरा ये बज रहा है, लेकिन आपकी में नहीं लगी हुई है। आपकी में तो यही बजेगा। इसको हमें चेंज करने के लिए हमें इस पेंसिल पे आना पड़ेगा। ये पेंसिल का निशान देख रहे हैं, इस पे आना पड़ेगा। इस पे आके हमारी जहाँ पे भी हमारी खुद की रिंगटोन है, जैसी भी है, तो दोस्तों यहाँ पे आपकी पूरी फाइल इस तरह से खुल के आएगी। फिर आपको फोल्डर चूज करना जहाँ पे आपकी रिंगटोन है। तो मेरी तो यहाँ विदमेट में, तो मैं सेव कर देता हूँ। तो देखिए यहाँ पे आपकी जितनी भी रिंगटोन, जो भी गाना जो भी रहेगा आपको पूरा यहाँ पे शो करेगा। तो मेरा जैसे मैं कोई भी इसमें से एक गाना चूज़ कर लेता हूँ। जैसे मैं ये गाना चूज़ कर लेता हूँ, ठीक है, ये गाना को चूज़ कर लेता हूँ। इस पर मैं क्लिक करता हूँ। उसके बाद यहाँ से सेव कर देता हूँ। इसे करके हम एक बार ट्राई कर लेते हैं हमारा हुआ है, यानी हम सुन भी सकते हैं चेंज हुआ है या नहीं हुआ है। ये देखो चेंज हो चुका है। अब हम इसमें हम सेव कर लेते हैं। यहाँ पे ये जो सेव का नाम दिख रहा है यहाँ पे हम सेव कर लेते हैं। 1 से 2-3 सेकंड लगेगा ये सेव होने में। तो चलिए थोड़ा वेट कर लेते हैं हम। तो दोस्तों ये सेव होने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस दिखने को मिल जाएगा। इसमें जो आपका पहला जो इमो उसको आपको रिमूव करना पड़ेगा। तो रिमूव के लिए ये देखो यहाँ पे नाम लिखा पड़ा है रिमूव। इस पर आपको ओके करके अपना जो इमो उसको अनइंस्टॉल करना पड़ेगा। तो चलिए हम इसको अनइंस्टॉल कर देते हैं। ये अनइंस्टॉल हो गया। उसके बाद यहीं से हमारा वो इमो फिर से इंस्टॉल कर लेता है। यहाँ से अनइंस्टॉल, यहाँ से इंस्टॉल। तो यहाँ से हम इंस्टॉल कर लेते हैं। ये जो यहाँ से हम इंस्टॉल कर ही लेते हैं। तो चलिए दोस्तों हम इसमें इंस्टॉल कर लेते हैं। ये देखो मेरा इंस्टॉल हो गया है। अब मैं इसको नेक्स्ट करके आगे कर लेता हूँ। ये मेरा इंस्टॉल हो गया है। तो मेरा ये ओपन हो गया है। अब मैं इसको ओपन करके इसमें मेरा दोबारा से नंबर डाल सकता हूँ। अभी मैं आपको इसमें नंबर डाल के दिखाता हूँ। मेरा ओपन हो रहा है। ये देखिए मेरा ओपन हो चुका है। इसमें मैं मेरा नंबर डालता हूँ। तो दोस्तों मैंने अपना नंबर ये डाल दिया इसमें। अब मैं इसको वेरीफाई कर देता हूँ। ये देखिए दोस्तों मेरा इमो बिल्कुल रेडी हो गया। अब हम ये ट्राई करते हैं कि हमारी रिंगटोन अभी चेंज हुई है या नहीं हुई है। तो उसके लिए हमें कोई दूसरा मोबाइल लेके इसमें ज़रा कॉल करना पड़ेगा। तो अभी मैं दिखाता हूँ आपको। तो चलिए दोस्तों मैं अभी आप चेक कर लेते हैं कि हमारी रिंगटोन चेंज हुई है ना हुई है। तो मैं दूसरे मोबाइल से इसमें कॉल करके देखता हूँ। तो देखिए दोस्तों हमारी रिंगटोन चेंज हो चुकी है। तो दोस्तों आप भी इसी तरह से इमो पे रिंगटोन सेट कर सकते हैं। अगर आप में कुछ करने में कोई प्रॉब्लम हो या कुछ मुश्किल हो तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। मैं उसका आपको जवाब दूंगा।
प्लीज़ पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, साथ में बेल आइकन का जो उसे दबाना नहीं भूलेगा। ओके, थैंक यू, बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।